नमस्कार, आज हम लोग तामिया में हैं। तामिया के लिए अगर एक शब्द को चुनने के लिए कहा जाए तो वो होगा वाओ। आप देखिए चारों तरफ पहाड़ हैं, झरने हैं और आपको एक बहुत ही बेहतरीन इकोसिस्टम देता है। यहाँ पर अगर आप ट्रैक लवर्स हैं तो आपके लिए बहुत सारे ट्रेकिंग डेस्टिनेशंस आप जा सकते हैं। छोटा महादेव और लाल पहाड़ जो है वो एक माउंटेन टॉप पे है और उस लाल पहाड़ पे आप सुबह अगर ब्रेकफास्ट लेते हैं तो आपको एक नया आनंद मिलेगा। और आप जा सकते हैं वल्चर पॉइंट। और आप लोग याद रखिएगा, रातेर व्यू पॉइंट जरूर देखिएगा। आप जितनी बार आना चाहेंगे हर बार आपको तामिया एक नए स्वरूप में मिलेगा।